What is up guys and welcome to another video. So in today's video, we will be talking about my drone which is the DJI Spark. And we will be going into topics like ye drone kahan se buy karna hai, iska cost kya hai, India mein iske rules and regulations kya hai, and most importantly, is it worth buying it in 2019? First of all, let's talk about ki drone kahan se buy karna hai. If you go into DJI ki website, wahan pe authorized resellers India mein likhe hue hain, jahan pe ek Mumbai mein reseller hai, Chennai mein hai, Hyderabad mein hai, Bangalore mein hai. So I would highly recommend ki aap wo resellers ko contact karo, and why don't you just talk to them and they will give you a very good price. Kyunki agar Amazon pe aap dekhte ho, iska price around 66,000 hai, 67,000 hai, sometimes even 70,000 hai. And agar aapko lena hi hai, to please go for the Flymore combo. That is because uske saath ye ek remote control aata hai, jiski wajah se iska range bahut badh jata hai. You get an extra battery, you get this charging pod, and also you get these propellers, and also you get this really nice carry bag. These resellers mein uska price sirf 43,500 hai. If you don't believe me, usne apna rate bhi quote kiya hai, which is 43,500, and ye price mein ko kahin aur nahi mil rahi thi. So I highly recommend please buy it from the authorized reseller only. Okay, so now that you know kahan se buy karna hai, uska cost kya hai, iske rules and regulations kya hai. DGCA, which is the main governing body for drone regulations in India, and honestly iski bahut zarurat thi because ab tak koi governing body tha hi nahi. So check out their website, I will put a link to it in the description box below, so just go through it. And the most important thing is ki pehle aapko apne aap ko register karna hai ye website pe. Jaise ki aap gaadi purchase karte ho to uska ek registration number rehta hai, jaise bike purchase karte ho uska bhi ek number plate aata hai, to iska bhi ek registration number generate hota hai. बट अभी तक मैं उसकी वेबसाइट पे देख रहा हूँ, वो प्रॉपर मैन्युफैक्चरर्स के हिसाब से उसका क्लासिफिकेशन आया नहीं है. बट जस्ट ऑन सेफर साइड, गो अहेड एंड रजिस्टर योर सेल्फ. एंड बाकी और बहुत से रूल्स एंड रेगुलेशंस है, आई विल नॉट बी गोइंग इनटू डिटेल्स ऑफ दैट बिकॉज वो सब वेबसाइट पे है, तो जस्ट गो एंड चेक इट आउट. आई विल लीव अ लिंक टू इट इन डिस्क्रिप्शन बॉक्स बिलो. कमिंग टू द मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ द वीडियो, के 2019 में ये ड्रोन लेना चाहिए कि नहीं, बिकॉज ये ड्रोन रिलीज हुआ था 2017 में एंड अभी ऑलरेडी 2 साल पुराना हो गया. ऑनेस्टली व्हाट आई थिंक अबाउट इट इज के फर्स्ट ऑफ ऑल, इंडिया में वेन यू थिंक ऑफ ड्रोन्स एंड वेन यू थिंक ऑफ ऑल दिस थिंग्स, तो यू नो काफ़ी अटेंशन ग्रैप करता है वो ड्रोन ओवरऑल. एंड ऑनेस्टली व्हेन आई एम शूटिंग, आई डोंट वांट टू ड्रॉ लॉट ऑफ अटेंशन बिकॉज मेरे को शांति से मेरे को शॉट्स लेने हैं, कोई आगे पीछे खड़ा रह रहा है, कोई पूछ रहा है, 10 चीज़ें पूछ रहा है, वो मेरे को नहीं चाहिए. एंड द फर्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग दैट आई लाइक अबाउट दिस ड्रोन इज द लो फुटप्रिंट, ज़्यादा अटेंशन ग्रैप नहीं करता है ये. दूसरा, इवन व्हेन इट कम्स टू अथॉरिटीज़, कभी कभी अभी भी ये रूल्स जो है वो लोकल अथॉरिटीज़, जो लोकल पुलिस को पता नहीं है, एंड जस्ट इन केस कोई प्रॉब्लम्स क्रिएट कर रहा है, तो यू नो बिकॉज ऑफ द लो फुटप्रिंट कोई ज़्यादा इसके बारे में यू नो प्रॉब्लम नहीं करेगा. व्हेन यू कंपेयर इट टू अदर बिगर ड्रोन्स लाइक द मैविक, मैविक प्रो, एंड अभी अभी जो मैविक एयर एंड द मैविक प्रो 2 आया है, डेफिनेटली वो बहुत अच्छे हैं, इससे वीडियो क्वालिटी भी ज़्यादा अच्छी है. बट ऑनेस्टली मैं अपनी जो स्टेटिस्टिक्स में देखता हूँ, ज़्यादातर मेरे व्यूअर्स मोबाइल पे ही देखते हैं, एंड मोबाइल पे 1080p एंड 4K का ज़्यादा डिफरेंस नहीं समझता है. एंड अभी तक ऑनेस्टली दिस इज डूइंग अ वेरी गुड जॉब बिकॉज दिस शूट्स फुटेज एट 1080p एट 60 फ्रेम्स पर सेकेंड, जो मुझे लगता है वो काफ़ी इनफ है. इफ़ यू वॉचिंग इट ऑन अ बिग स्क्रीन, 4K HD स्क्रीन है तो ठीक है, बट अदरवाइज आई थिंक दिस डज अ वेरी गुड एंड वेरी सफिशियंट जॉब टू गिव अ वेरी बर्ड्स आई व्यू जहाँ पे भी मैं जा रहा हूँ, जो भी मैं शूट कर रहा हूँ. द मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग इज कि वो सब ड्रोन्स आते हैं 1 लाख एंड अबव, विच आई थिंक इज अ वेरी बिग इन्वेस्टमेंट. मैं तो वैसे एक फुल टाइम डॉक्टर हूँ. दिस स्टार्टेड आउट एज अ हॉबी एंड इट इज़ ग्रेजुअली टेकिंग अ प्रोफेशनल टर्न, बट टू बिगिन विद आई थिंक ये ड्रोन मेरे लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा है. एंड अगर मुझे जरूरत पड़ी कुछ, इफ आई वॉन्ट टू यू नॉट रियली टेक इट अप अ नॉच, एंड अगर मेरे को और इंप्रूवमेंट्स लाने हैं चैनल को, तो मैं वो ड्रोन्स सोच सकता हूँ. बट टू बिगिन विद ये दिस इज अ वेरी गुड बिगिनर ड्रोन. उसके अलावा इट हैज़ ऑल द बेसिक फीचर्स लाइक बैटरी लाइफ काफ़ी अच्छी है, 12 टू 15 मिनट्स का फ्लाइट टाइम है उसका, हैंड जेस्चर्स किस मूव कर सकते हो, प्लस इट हैज़ ऑल द मोड्स, जैसे सर्कलिंग मोड है, रॉकेट मोड है, इट कैन ऑल्सो फॉलो यू, वो सब मोड्स भी काफ़ी ज़्यादा है. सो आई थिंक इट इज़ द परफेक्ट ड्रोन फॉर मी राइट नाउ. ये ड्रोन मैं काफ़ी जब यूज़ कर चुका हूँ एंड अभी तक मेरे को टच वुड कोई प्रॉब्लम्स नहीं आए हैं. So yeah, I think if you're looking for a drone, I think this is a very good choice if you're just starting out. And yeah, I think that's it for now. If you guys like this video, subscribe to my channel, share it with your friends, and don't forget to give it a big thumbs up. अगर आपके पास कोई doubts भी है, कोई questions भी है,
प्लीज पुट इट डाउन इन द कमेंट सेक्शन, मैं आपको डेफिनेटली हेल्प कर पाऊंगा. बिकॉज आई नो फॉर अ फैक्ट कि जब मैं कोई और यूट्यूबर या कोई और ब्लॉगर्स को अप्रोच करता हूँ, वो लोग ज्यादा रिप्लाई नहीं करते, एंड आई नो हाउ फ्रस्ट्रेटिंग इट इज. सो इफ यू हैव एनी डाउट्स, पुट इट डाउन देयर, आई विल बी मोर देन हैप्पी टू आंसर देम फॉर यू. एंड नेक्स्ट वीक वी विल बी कंटिन्यूइंग विद आवर वीकेंड सीरीज, जहाँ पे आई एम गोइंग टू ऑल द मेजर सिटीज ऑफ इंडिया. We have collaborated with Holiday Inn Express. So I think next week we are going to Ahmedabad. So yeah, stay tuned for that. And until the next time, keep on traveling.